बैतूल से जहां पर कफ सिरप मामले में डॉक्टर की गिरफ्तारी का विरोध शुरू हो गया है। गिरफ्तारी के विरोध में उतरा इंडियन मेडिकल एसोसिएशन आईएमए ने प्रशासन को ज्ञापन सौंपा है। परासिया से डॉक्टर प्रवीण सोनी की गिरफ्तारी हुई है। आईएमए ने डॉक्टर की गिरफ्तारी को गलत बताया। सरकार से पुनर्विचार की मांग की जा रही है। देखिए, पिछले दिनों जो बहुत मामला गरमा रहा है वो छिंदवाड़ा में कफ सिरप प्रिस्क्राइब करने के बाद बच्चों की हुई असामयिक मौत के बारे में है। तो हम उसी के सिलसिले में यहाँ पर ज्ञापन देने कलेक्टर महोदय को आए हैं कि इस कांड के अंदर जो डॉक्टर प्रवीण सोनी की गिरफ्तारी हुई है वह बिल्कुल ही अनुचित और असंवैधानिक है और इसका आईएमए बैतूल विरोध करता है। हमारी मांग यही है कि इस पूरे मामले की जाँच होना चाहिए, संवैधानिक जाँच होना चाहिए और उसके बाद जो दोषी पाए जाते हैं उन्हें समुचित दोषारोपण किया जाना चाहिए। सिर्फ डॉक्टर को ही बलि का बकरा नहीं बनाया जाना चाहिए, क्योंकि डॉक्टर तो सिर्फ एक माध्यम होता है जो दवाई को प्रिस्क्राइब करता है, ना तो निर्माता होता है ना विक्रेता होता है। तो उसको कहाँ तक दोषी ठहराना उचित है। देखिए, पीडियाट्रिक्स में सबसे बड़ी दिक्कत आती है स्वाद की। बच्चे दवाई पीते नहीं हैं और जिस तरीके का मॉलिक्यूल उसमें पाया गया है डाइथिन ग्लाइकॉल, ये स्वीटनेस बढ़ाने के लिए ही यूज़ करती हैं कंपनियां। लेकिन इस कंपनी ने परमिसिबल की लिमिट पूरी ही क्रॉस कर ली और जिससे ऐसे घटना घटी है, जिससे अभी तक की प्रारंभिक रिपोर्टों में जांचों में पाया गया है। तो बच्चों के इसमें सबसे बड़ी दिक्कत स्वाद की रहती है, नंबर एक। दूसरा, उन सिरप्स को अगर हम नहीं देते हैं बच्चों को तो एक पैनिक का सिचुएशन क्रिएट होता है माता पिता के दिमाग में कि हमारे बच्चे की खांसी कैसे कम होगी, क्योंकि बच्चे रात में सोने नहीं देते हैं। माँ बाप को परेशानी होती है, जो वर्किंग मदर्स होती है उनको परेशानी रहती है। और जनरली इस टाइप की खांसियाँ जो मौसम चल रहा है, ये एलर्जिक कफ्स होते हैं और ये रात में ही ज़्यादा होते हैं। तो माँ बाप की भी दिनचर्या, बच्चे का भी स्लीप का पैटर्न और बच्चे का जो दिली खान पान का पैटर्न वो सब डिस्टर्ब हो जाता है।